ये कुछ ऐसे जानवर जो मानव एक्सपेरिमेंट से बने हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पर है डियर माउस, जो आधा हिरण और आधा चूहा है। इसे चूहे और हिरण के डीएनए से बनाया गया है। आप इसे देख पा रहे होंगे कि इसका चेहरा हिरण जैसा है और पैर बाकी चूहों से अधिक बड़े हैं। अब ये दूसरी वाली है लुमिनस फिश, जिसे ताइवान के साइंटिस्ट ने बनाया है, जिसे जेलीफिश और कार्प फिश का डीएनए मिलाकर बनाया गया है। आप देख सकते हैं कि इसमें जेलीफिश जैसी लाइट है, वैसे इस रैबिट को भी जेलीफिश के डीएनए से मिलाकर बनाया गया है। थर्ड है जैगलायन, जिसका रंग जैगुआर जैसा है और बॉडी शेप लायन जैसा। फोर्थ है जोर से, जिसे जेब्रा और हॉर्स के डीएनए से बनाया गया है। वैसे अगर आपको चांस मिले कि किसी दो जानवर का डीएनए मिलाकर बनाने का, तो आप किन का करोगे? कमेंट में बताइए और ऐसे ही कुछ नया जानने के लिए जानो ज्ञान को फॉलो भी कर लीजिए।